क्या होगा अगर एक बंदर के पास ऐसा जादू हो जो पूरी दुनिया बदल दे? सुनो ये हैरान कर देने वाली कहानी। बहुत साल पहले एक राज्य में एक जादूगर बंदर रहता था। उसके पास एक जादुई ड्रम था। जब भी वो ड्रम बजाता, आसमान से सोना बरसता। ये बात राजा को पता चली। उसने बंदर को पकड़ लिया और बोला, मुझे हर दिन सोना चाहिए। बंदर ने ड्रम बजाया और सोना बरसने लगा, लेकिन राजा और ज्यादा लालची होता गया। सोना इतना बरसा कि पूरा राज्य डूबने लगा। राजा उसी सोने के ढेर में फंस गया और दम घुटने लगा। तभी बंदर बोला, लालच इंसान को कभी तृप्त नहीं करता, बल्कि उसे खत्म कर देता है। अगर आप भी मानते हो कि लालच सबसे बड़ी बर्बादी है, तो इस वीडियो को लाइक करो और कमेंट में लिखो, सच्चा जादू संतोष में है।